आज हम वो शब्द सीखेंगे जिसके साउंड तो एक है, मीनिंग और अर्थ अलग अलग है। अलाउड अनुमति देना, अलाउड जोर से। आइडिया निष्क्रिय, आइडिया आइडियल मूर्ति। प्रिंसिपल प्रधान अध्यापक, प्रिंसिपल सिद्धांत। सोल पाँव का तलवा, साउर आत्मा। डिजर्ट रेगिस्तान, डिजर्ट मिठाई। बर्थ जन्म देना, बर्थ सोने का स्थान। सेंट सिक्का, सेंट भेजना। कॉम्प्लीमेंट पूरक, कॉम्प्लीमेंट प्रशंसा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।